तो गाइस आज हमारे पास कुछ ऐसा गैजेट जो कि गाइस मिनी गन को भी एक बड़ी और अमेजिंग गन बना सकते हैं। तो फटाफट से इसको रेडी करते हैं एंड इसको रिलोड करते हैं। गाइस ये हमारे पास इसका एक रिलोड वाला सिस्टम है जो कि भाई अब दोनों तरफ लगता है, वह हमारा ये रिलोड हो गन। तो चलो फटाफट से बिना देरी करते टेस्टिंग करते हैं गाइस। ये तो चल तो मस्त रही है। अगर जो गैजेट आपको जरा सा भी पसंद आया तो कमेंट में यस लिख देना। अगर जो आपको ऐसी वीडियो देखनी हो तो हमें सब्सक्राइब कर देना एंड इस वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।